लेस ब्राउन साहब का शो चल रहा था यूएसए के बड़े से ऑडिटोरियम में। 17 से 18,000 लोग वहां पे उपस्थित थे। बड़े बड़े ज्ञानी बुद्धिजीवी वहां बैठे हुए थे। पहले बताना चाहूंगा मैं आपको लेस ब्राउन साहब के बारे में। ये शख्स ब्राउन साहब इस वर्ल्ड में टॉप 10 स्पीकर्स में आते हैं जो आपके अंदर पॉजिटिविटी एनर्जी डालने की कोशिश करते हैं। और जब आप उनको सुनते हो लिटरली उनके बोलने में इतनी ताकत है कि वो उनकी बातें आपके जहन में आपके ब्लड में जाती हैं सीधा। तो लेस ब्राउन साहब के इस शो में एक शख्स ने उठ के पूछा, सर जब भी आप कुछ बताते हो तो आपको बताने का तरीका सबसे अलग क्यों होता है, या आपने इन चीजों को कैसे फील किया है। मैंने अभी तक 7 से 8,000 किताबें पढ़ी हैं, तब भी मैं उन चीजों को ग्रैप नहीं कर पाता हूं, या मैं जो बोलना चाहता हूं वो चीज मैं बोल नहीं सकता हूं आपके सामने। तो ब्राउन साहब बोलते हैं कि कभी भी कुछ भी जब आप कुछ बोलते हो, अगर आपका वो आपने उसको लाइफ में एक्सपीरियंस किया है। फॉर एग्जाम्पल आपको स्विमिंग सीखनी है और आपने पानी से आप बाहर ही खड़े हो, सिर्फ कोच आपको पढ़ा रहा है, तो वो पढ़ाई आपको स्विमिंग नहीं सिखा सकती। स्विमिंग इंसान तभी सीखेगा जब वो उसके पानी के अंदर जाएगा। तो जो लाइफ के प्रैक्टिकली चीजें होती हैं, जब तक आप उससे कुछ नहीं सीखते हो तो आगे लाइफ में बढ़ना बहुत मुश्किल है। तो कहने का मतलब ये है कि मेरा इस वीडियो बनाने का मतलब भी यही है कि अगर मैंने कैबिन क्रू कम्युनिटी, कैबिन क्रू फर्टर्निटी, फ्लाइंग के लिए जितना मैंने एक्सपीरियंस लिया है, तो मेरे सारे वीडियो मेरे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस पे रहते हैं। ट्रस्ट मी, मैं ना ही किसी भी कंपनी को, किसी भी मार्केटिंग कंपनी को, किसी भी एविएशन कंपनी को ना ही प्रमोट करता हूं, ना डिवोट करता हूं, ना मेरे किसी व्यक्ति जातिवाद किसी बंदे से कोई इस वीडियो बनाने का कोई मकसद है। सारे वीडियो मेरे खुद के हैं और मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे आधारित हैं। सो नाउ वंस अगेन प्रशांत निश्चल वीडियो एंड वेलकम टू माय वीडियो। गाइज, हमने लास्ट टाइम बात किया था मार्च की वैकेंसीज के बारे में, तो वो आपको सब पता ही है। बाकी आप यूट्यूब पे इतने सारे वीडियो पड़े हुए हैं कि वैकेंसी आप इंटरव्यू कैसे देना है, कैसे फॉर्म भरना है, बला बला, वो सब आप वहां जाके देख सकते हैं। ज्यादा मैं टाइम खराब नहीं करूंगा आपका। आज हम बात करेंगे सबसे बड़े मुद्दे पे कि कैबिन क्रू सैलरी के बारे में। अगर आप इस फील्ड में आ रहे हैं या आना चाहते हैं तो आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए, क्योंकि हर इंसान कमाने के लिए ही कोई भी काम करता है। बाकी सब झूठी बातें हैं कि मेरा ये, जैसा आपसे पूछ रहे हैं इंटरव्यू में कि व्हाई डू यू वांट टू बिकम कैबिन क्रू, कि दिस इज माय पैशन, दिस इज माय ब्ला, दिस इज माय ब्ला ब्ला। ठीक है, ये सब चीजें होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी अर्निंग भी कहीं ना कहीं मैटर करती है। तो आज हम बात करने वाले हैं कैबिन क्रू सैलरी के बारे में। किसी भी कैबिन क्रू की सैलरी 3 पार्ट में डिवाइड होकर आती है। पहला उसका बेसिक सैलरी, सेकंड उसका फ्लाइंग अलाउंस, थर्ड उसका लेबर अलाउंस। तो मैं जितनी बातें बताऊंगा आपको, मुझे ये सब बातें डिफरेंट सोर्स से पता चली है या मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। मैं रोज आता हूँ एयरपोर्ट पे, उनसे बात करता हूँ, सीखता हूँ। तो ये सिर्फ मैं आपको ना एक बातें बताऊंगा, एक्चुअल जो है वो इसमें कुछ नहीं माने इसको सिर्फ आप एक बेस माने कि इतना हो सकता है। तो अगर आप डोमेस्टिक फ्लाइट में आप डोमेस्टिक फ्लाइंग ज्वाइन करते हो तो आपकी जो टोटल सैलरी आती है वो आती है 40,000 पर मंथ के हिसाब से। एंड एज पर डीजीसी यू कैन फ्लाई मोर देन 1,000 आवर्स। ये हमारी कुछ गाइडलाइंस हैं, कुछ रूल्स हैं जो हमको फॉलो करने होते हैं। तो 40,000 आप अपना एवरेज सैलरी मान के चलें अगर आप इंडिया के अंदर फ्लाई कर रहे हैं। फिर अगर आप इंडिया के आसपास जो कंट्री हैं, फॉर एग्जांपल मस्कट, दुबई, ओमान, आबू धाबी या मालदीव्स, जो आसपास का सराउंडिंग एरिया, अगर आप वहां जाके फ्लाई करते हैं, सो हर कंपनी की अपनी एज पर लेबर लॉ उनकी अपनी एक अमाउंट सेट है जो आपको सैलरी में आपके ऐड होके आता है। कई जगह ये आपको कैश भी मिलता है, डिपेंड करता है। तो जो ये लोग हैं जो आसपास से कंट्री फ्लाई करते हैं, इनकी सैलरी आप एवरेज मान लो 60-70,000 पर मंथ के हिसाब से। अगर आप बात करते हो कि आप प्रॉपर इंटरनेशनली फ्लाई करते हो, आप इंटरनेशनल क्रू हो, तो आपकी सैलरी ऑब्वियसली बढ़ जाएगी, क्योंकि जिसको हम लेबर अलाउंस बोलते हैं, जो नाइट अलाउंस आपको मिलता है आउट ऑफ योर स्टेशन, आउट ऑफ कंट्री, वो ऑब्वियसली बढ़ जाएगा। तो वहां आपकी एवरेज सैलरी आप मान लो 1 लाख के आसपास। देन अगेन यहां भी एक बात हमेशा रहती है कि आपकी हायरार्की हमेशा मैटर करती है। अगर आप फ्रेशर्स हैं तो आपकी सैलरी, अगर आप इंटरनेशनल किसी भी एयरलाइन को ज्वाइन करते हैं तो आपकी सैलरी आएगी 90, 95, 1 लाख। फिर आपकी हायरार्की के साथ सैलरी बढ़ती रहती है। तो किसी की 1.40 भी आती है, 1.50 भी आती है, डिपेंड करता है। अब हम बात करते हैं थर्ड चैनल की, जो आसपास हमारी एयरलाइंस हैं, लाइक फॉर एग्जांपल एतिहाद, एमिरेट्स, कतर हो गया, एयर अरबिया हो गया, फ्लाई दुबई हो गया। तो एयर अरबिया एंड फ्लाई दुबई ये लो कॉस्ट एयरलाइन हम इनको मानते हैं। इसको ज्वाइन करने के बाद में आपकी सैलरी आएगी अराउंड 1 लाख के आसपास, 1,20,000 भी आ जाएगी कभी कभी। अगर आप फ्लाई करते हैं एतिहाद, एमिरेट्स, कतर में, तो ये फुल सर्विस एयरलाइंस है। इनकी जो डेस्टिनेशन है पूरे वर्ल्ड में, फैसिलिटीज बहुत अच्छी हैं, सैलरी बहुत अच्छी है। तो इनकी सैलरी, स्टार्टिंग सैलरी आप मान के चलो अराउंड 1.40 और 1.50,000 के आसपास इन इंडियन रुपीस।
तो ये था बेसिक सैलरी स्ट्रक्चर जो मैंने आपको सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से दिया है। नहीं मैंने कहीं पढ़ा है, नहीं कहीं से नोट्स निकाले हैं, ये सिर्फ मेरे फ्रेंड्स या मेरे खुद के चैनल्स हैं जो मैंने आपको शेयर किया है। और बताना बहुत जरूरी था आपको, क्योंकि मैंने कई सारे वीडियोस देखे हैं ऐसे जिसपे आपको ये नहीं बताया गया है कि आप कौन से फ्लीट में फ्लाई करने वाले हो। फॉर एग्जाम्पल, आप इंडिया में कोई एयरलाइन है, उसके पास डिफरेंट फ्लीट्स होते हैं, उसके पास एयरबस है, उसके पास बोइंग भी है, उसके पास 747 भी है, उसके पास 777 भी है। तो डिपेंड करता है कौन सा फ्लीट कहाँ कहाँ जाता है आपका। क्योंकि मैंने जो देखा था वीडियोस में बताया गया था कि वैकेंसीज फॉर सो एंड सो एयरलाइन, वैकेंसीज फॉर XYZ एयरलाइन एंड सैलरीज 1 लाख, सैलरीज इतने इतने बोला। तो पहले पता होना चाहिए कि आप कौन सी एयरलाइन ज्वाइन कर रहे हो, कौन सी फ्लीट है। ऑब्वियसली आप अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप नीचे शुरू करेंगे, तो आपकी सैलरी वो उतनी आने वाली नहीं है जितना बताया गया आपको। आपकी जो एवरेज सैलरी है एज आई सेड 40,000 से स्टार्ट होती है। अब हम बात करेंगे इस फील्ड में धोखाधड़ी की, जो शायद किसी वीडियो में नहीं मिलेगी आपको, क्योंकि हर बंदा अपने आप को प्रमोट करने आता है। एंड ट्रस्ट मी गाइस, आई एम नॉट हियर टू प्रमोट माई सेल्फ बिकॉज आई हैव माई ओन स्टारडम। मैं यहाँ पे कोई नेम फेम पैसा कमाने भी नहीं आया हूँ यूट्यूब से, बिकॉज आई एम गेटिंग वेरी हैंडसम सैलरी फ्रॉम माई प्रेजेंट कंपनी। मेरा यहाँ आने का सिर्फ मतलब इतना सा है कि मैं आपको राइट इन्फॉर्मेशन दे सकूँ जो मुझे मेरे एक्सपीरियंस से मेरे साथ साथ में आई है। हम बात करते हैं फ्रॉड की। कोई भी इंटरनेशनल एयरलाइन, कोई भी डोमेस्टिक एयरलाइन आपसे रिक्रूटमेंट के नाम से 1 रुपया भी नहीं लेती है। जब आपको फोन आता है कि ठीक है आप रिज्यूम यहाँ डाल दो, या आपका 500 आपकी रजिस्ट्रेशन फीस है, 1000 रुपीज आपकी फीस है रजिस्ट्रेशन के लिए, तो इट मीन्स दिस अ थर्ड पार्टी। इट मीन्स यू आर नॉट टॉकिंग टू अ डायरेक्ट पार्टी। ये लोग बीच के बंदे होते हैं जो आपको सिर्फ नेट से इंफॉर्मेशन निकालते हैं कि उस दिन वहां पे इंटरव्यू है, या आपको कॉल करके बुलाएंगे, वहां भेज देंगे, इतना हो सकता है। सो मेरा बोलने का मतलब है कि बी स्मार्ट। आज का लेसन आपके लिए बी स्मार्ट। कैसे? जितनी भी वैकेंसी मुझे चलती है पता है, कोई भी आपको यूट्यूब पे बताएगा, किसी भी चैनल के थ्रू आपको बताएगा, इट मीन्स वो वैकेंसी कंपनी ने वहां पोस्ट की है। जैसे मैं खोल सकता हूं अपना गूगल, आप भी खोल सकते हो। तो जब मुझे चलता पता, आपको भी चलता पता कि वैकेंसीज कब आने वाली है। हाँ, ये हो सकता है कुछ चीजें, इसमें कुछ टेक्निकल चीजें होती हैं जो आपको नहीं पता। जो चीजें जो बंदा इस फील्ड में उसे पता होती है, वो आपको आपके साथ में शेयर कर सकता है। तो हम बात करते हैं फ्रॉड की। कई सारे, अगर आप नेट ऑन करोगे, वहां पे आप टाइप करोगे वैकेंसीज फॉर कैबिन क्रू, तो कई सारी वेबसाइट्स आएंगी, कई सारे बंदों के नंबर भी आएंगे। आपने कभी उस नंबर पे कॉल भी किया होगा, क्योंकि फ्रैंकली मैंने कॉल किया है। तो वो आपको बुलाएंगे अपने ऑफिस में, तो आपको एक फॉर्म भरवाया जाएगा, आपसे फीस के नाम पे छोटा मोटा अमाउंट भी लेते हैं वो लोग। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं, जो एयरलाइंस इंडस्ट्री होती है, इसका जो टर्नओवर होता है वो लाख करोड़ों वाला टर्नओवर होता है। 400-500 रुपए की चीनी चोरी यहाँ पे नहीं होती है। यानी कि तो बंदे चीनी चोर पहले से ही है। कोई भी एयरलाइन अपने इंटरव्यू किसी छोटी मोटी जगह भी कंडक्ट नहीं करती है। कम से कम एक होटल, एक रिजॉर्ट, एक अच्छी सी लोकेशन पे किसी भी अच्छी एयरलाइन का इंटरव्यू कंडक्ट होता है। ये हमारी, कहता है ना कि छोटी सी प्रोटोकॉल्स होती हैं कि हम एयरलाइन फील्ड के बंदे हैं। अगर हम देखें अपने आप को, हम स्टारडम मॉडल्स कैबिन क्रू कम्युनिटी, हम यहाँ आते हैं। तो अगर आप छोटे से कमरे में हमारा इंटरव्यू लोगे तो फिर बात ही क्या रह गई है। मैंने एक लास्ट वीडियो में बताया था ना आपको कि हमारा वेव स्टाइल, कम्युनिकेशन, एटीट्यूड, पर्सनैलिटी, बॉडी लैंग्वेज, ये सब चीजें मैच करती हैं तब एक कैबिन क्रू बनता है। तो इन सब चीजों को आप छोटे से कमरे में नहीं आ सकते। तो प्लीज इन सबसे आप दूर रहें। किसी को भी 1 रुपया देने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात, कई सारी एजेंसीज हैं, कई सारी ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो आपको फोर्स करते हैं, अपनी जगह जगह बैनर लगाते हैं कि कैबिन क्रू बनना है तो आप ये कोर्स करो, ये कोर्स करो, ये कोर्स करो। कैबिन क्रू बनने के लिए इंडिया में जो क्वालिफिकेशन है वो सबको पता है, 10+2 है। उसके बाद में कोई भी कंपनी नहीं बोलती कि आप कोई कोर्स करके आओ, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री में क्या होता है, हम आपको अपने हिसाब से ट्रेन करते हैं। हर एयरलाइन की अपने फंडामेंटल्स, हमारे रूल्स, हमारे मॉड्यूल्स, हमारा सर्विस प्रोसेस होते हैं, हम आपको अपने हिसाब से ढालते हैं। आप किसी भी एयरलाइन की बात करोगे तो हर एयरलाइन की 3 मंथ्स की, 6 वीक्स की एक ट्रेनिंग होती है जो आपको क्लियर करनी होती है, और उसमें एक मिनिमम मार्क होता है जो आपको लाने ही पड़ेंगे। अगर आप वो मार्क नहीं लेके आते हो तो आप आउट। तो 2 चीजें मैंने बताई आपको। पहला ये, किसी भी एयरलाइन को कोई रुपया नहीं देना सिलेक्शन के लिए। दूसरा मैंने बताया आपको कि जहां भी आप जाओगे, कोई भी आप कंपनी ज्वाइन करोगे, पहले उसको देख समझ के किसी फ्रॉड के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। मैं अपने हर वीडियो में डिस्कस करता हूं एक सिनेरियो जो कैबिन क्रू से जुड़ा हुआ होता है। आज हम बात करेंगे आपके जेट लैग की, आपके मेंटल प्रेशर की, आपकी बॉडी की थकान की, आपकी नींद की। वो क्या होता है जेट लैग? पहले आप समझो जेट लैग है क्या। सपोज करो मैंने मुंबई से फ्लाइट ली है एंड आई एम फ्लाइंग टू यूएसए। जब मैंने मुंबई से फ्लाइट ली थी, यहाँ दिन निकला होता है, मैं वहां पहुंचा, वहां पे दिन निकला हुआ है, लेकिन हमारी बॉडी को उस चीज की आदत नहीं है। हमारी बॉडी हमारे टाइम के हिसाब से
टाइम जैसे कहता है ना कि मॉर्निंग सूरज निकला है, धीरे धीरे दोपहर होती है, नून होता है, फिर शाम होती है, तो हमारी बॉडी भी ना इसी लाइन पे चलती है कि एक साथ ऐसे बढ़ेगी फिर धीरे धीरे डाउन जाएगी। जितनी बॉडी की एनर्जी है वो ऊपर जाएगी फिर धीरे धीरे नीचे आएगी। आदमी को सोना बहुत जरूरी है। तो जेट लैग में ऐसा हमेशा होता है कि हमारा माइंड कहीं ना कहीं थोड़ा थकान माइंड पहुंचती है, और जितनी भी हमारी बॉडी की एक्टिविटीज हैं वो हमारे माइंड से कनेक्टेड है। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। एक बार क्या हुआ, एक इंसान को फांसी लगने वाली थी, तो उसको बिठाया गया फांसी से पहले। उसको बोला गया कि हम आपके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, अगर हम आपको फांसी देंगे तो आप 1 मिनट में थोड़ा सा तड़फोगे, फिर आप मर जाओगे। तो हम एक एक्सपेरिमेंट करेंगे, उस एक्सपेरिमेंट से जो आप अगर मरोगे तो आप 1 सेकंड में मरोगे। तो उसको भी शायद कुछ ठीक लगा जिसको फांसी देनी थी, क्या मेरे को जब मरना ही है तो मैं 1 मिनट या 30 सेकंड या 60 सेकंड क्यों तड़फूं, 1 सेकंड तड़फूंगा मर जाऊंगा। तो उसने हाँ कर दी। तो उसको बोला गया कि हम आपको फांसी की जगह एक कोबरा से कटाएंगे ताकि आप 1 सेकंड में ही आउट। तो उसने हाँ कर दी। तो उसको बिठाया गया कुर्सी पे। जो इंसान के हाथ में कोबरा था वो उससे 20 कदम दूर खड़ा हुआ था। तो वो धीरे धीरे उसके पास कोबरा लेके आया। जब वो उसके पास 6 फीट पे रह गया उस इंसान के, तो उसके चेहरे पे काला कपड़ा ढक दिया गया उस इंसान के। फिर वो जो कोबरा इंसान लेके आया था उसको वहां से हटा दिया गया। एक दूसरा इंसान आता है एक छोटी सी सुई लेके, तो उसने उस इंसान के अंदर वो सुई चुभाई उसको जिसको मारना था। तो आप विश्वास नहीं करेंगे हुआ क्या कि उसको सुई चुभाते ही वो बंदा मर गया। तो उस इंसान ने कोबरा के काटने से पहले ये सोच लिया था कि मुझे कोबरा काटेगा और मैं उस टाइम पे मर जाऊंगा, यानी कि वो चीज उसके दिमाग में पहले से आई है और वो जो वाइब्स है वो दिमाग से पूरी बॉडी में आ गई है। तो जो उसने फील किया उसके साथ में वैसा ही हुआ। तो इसलिए जैसा आपका जेट लैग कुछ भी, आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो तो अपने दिमाग को कहीं ना कहीं थोड़ा मॉडिफाई करने की कोशिश जरूर करो। जैसे मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि टाइम के साथ साथ जो आपका लोकल टाइम है उसे वहां अडेप्ट करने की कोशिश करो। और दूसरी चीज यहाँ पे आती है, हमारी जो मेमोरी होती है बहुत कम हो जाती है कैबिन क्रू की। और ये मेरे साथ में नहीं है, आई थिंक बहुत लोगों के साथ में। मुझे कभी याद भी नहीं रहता कि मैंने कल कौन सी फ्लाइट की थी या मेरा सेक्टर क्या था, मेरा क्रू क्या था। और ये आई थिंक बहुतों के साथ में ऐसा होता होगा। तो इसके लिए एक छोटी सी एक्सरसाइज है जो मैं खुद करता हूं, और मैंने एक्सरसाइज ये 2 पार्ट में डिवाइड की है। पहला जो पार्ट है वो एक्टिव रिएक्ट में डाला है, दूसरा फोकस एंड फील। तो यहाँ हम सबसे पहले बात करेंगे एक्टिव रिएक्ट फॉर्मूला की। वो क्या है, जैसे आप सुबह सुबह सो के उठते हो, आपका कुछ टाइम के लिए जो माइंड है वो साइलेंस मोड पे होता है। तो ये तो है नहीं कि आप बिस्तर से दोनों पैर बाहर निकाल के जंप करके बाहर निकलते हो, ऐसा कभी नहीं होता। आपका हमेशा एक पैर बाहर आता है, जिसका उस दौरान हमेशा राइट पैर बाहर आता है। उस दिन आप 2 या 3 सेकंड का पॉज लें और जानबूझ के लेफ्ट लेग को बाहर निकालें। जब आप ब्रश करते हो, आपका 87% जो लोग होते हैं वो राइट हैंड से ब्रश को यूज करते हैं। उस दिन फिर आप छोटा सा पोज लो 2 या 3 सेकंड का। उस दिन आप जानबूझ के लेफ्ट हैंड से ब्रश उठाओ और उसका यूज करो। जब तैयार होते हो, फॉर एग्जाम्पल आपको शूज ग्लेसेस बांधने हैं, तो ज्यादातर मैंने देखा है या मैंने लोगों को जाना है तो उनका राइट लेग पहले बाहर आता है लेसेस बांधने के लिए। उस टाइम पे भी आप थोड़ा सा पोज लो, थोड़ी देर रुको और जानबूझ के लेफ्ट लेग बाहर निकालो जूता बांधने के लिए। इससे क्या होता है कि इससे आपके माइंड की एक्सरसाइज होती है। जो आपके लाइफ रूटीन में काम चल रहा है, आप कुछ उससे हटे काम कर रहे हो, और ये एक्सरसाइज आप सिर्फ 10 दिन करो। आप में कहीं ना कहीं ये परिवर्तन जरूर आएगा कि आपका माइंड कहीं ना कहीं से एक्टिवेट चार्ज होना शुरू हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने घर से सपोज ट्यूशन जाते हो, तो वो जो रास्ता है, वो जो गलियां वो आपको याद रहती हैं। आप अगर फोन पे भी हो या आप किसी से बात भी कर रहे हो तो आप बिल्कुल अपने राइट डेस्टिनेशन पे पहुंच जाते हो। लेकिन जब आप पहुंचते हो, आपको कोई बात नहीं बताता है यार रास्ते में वो किसी के यहाँ पे कुछ पार्टी चल रही थी, देखी क्या, कौन कौन आया हुआ था, लेकिन आपको याद ही नहीं है क्योंकि आपका पैर खुद ब खुद उस रास्ते पे चल रहे थे, लेकिन माइंड आपका कहीं ना कहीं और ऑक्यूपाइड था, या माइंड आपका उस टाइम पे साइलेंस मोड पे था, जो माइंड आपने वो वहां कैप्चर नहीं किया। दूसरा फॉर्मूला मैं यूज करता हूं फोकस एंड फील का। फोकस एंड फील में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आपने कुछ, आपका अलार्म बजा है, आपकी फ्लाइट है, अलार्म बजता, आप बहुत जल्दी में होते हो, आप खाना खाते हो, जल्दी में ब्रेकफास्ट करते हो, लेकिन आप उस ब्रेकफास्ट को फील नहीं करते हो, फोकस नहीं करते हो कि आप क्या खा रहे हो। तो फोकस से फील का मतलब क्या होता है, आपने अपनी मनपसंद खाना कुछ ऑर्डर किया या घर में कुछ खाना बना है, आप उस टेस्ट को फील करो अपने अंदर, आप उसको एंजॉय करो, उन चीजों को एंजॉय करो। इसको हम बोलते हैं फोकस। पहले अपने माइंड से उसको कैच करो, देन उसे फील करो।
उसके बाद जैसे आप शार लेते हो, जब पानी की बूंदें आपकी बॉडी पे आती हैं, आप उसको भी फील करो कि आपकी बॉडी पार्ट पे वो बूंदें कहाँ कहाँ जा रही हैं, कैसे कैसे आप शार जब लेते हो आप अपने आप को फ्रेश कर रहे हो उस टाइम पे। तो इसको हम फोकस एंड फील का नाम देते हैं। एग्जाम्पल बहुत सारे हैं रोजमर्रा की जिंदगी में, क्योंकि जो बातें हम बोलते हैं बातें पहले आपने सुनी हुई हैं। सिर्फ फर्क सिर्फ यहाँ पे इतना होता है कि हम सब यहाँ पे एक स्वेटर बुनते हैं, उन सब के सेम है, स्वेटर हम बुनते हैं। अपने बोलने से, अपने बातों से डिजाइन क्या निकलता है वो मैटर करता है। तो मेरे डिजाइन अगर ये निकल रहा है वो मेरे साथ में, आप इन्हीं बातों को सब पता है आपको, आप अपना भी डिजाइन निकालिए। तो आज की वीडियो से क्या चल रहा है पता, कि जो भी वैकेंसीज आएंगी सब यूट्यूब पे या गूगल पे आती हैं, आप किसी विश्वास ना करें, वहां जाके पहले देखें। दूसरा, आपका माइंड एक्टिवेशन, चाहे वो फ्लाइंग से हो चाहे वो किसी दूसरे काम से हो, हमेशा आपका माइंड एक्टिवेट होना चाहिए। जेट लैग हमने डिस्कस किया है आज, और क्रू लाइफ के बारे में थोड़ा सा डिस्कस किया है। इसके बाद जो भी है आप इस लाइफ में आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम। सैलरी मैंने आपको बताई दी है, क्या सैलरी स्ट्रक्चर होता है। और किसी भी नेगेटिविटी बातों पे विश्वास ना करें, क्योंकि हम अपना करियर खुद चूज करते हैं, कोई हमें फोर्स नहीं करता है। अगर मैंने चूज किया है तो एक पॉजिटिविटी लेके आइए, चाहे जेट लैग हो, कुछ भी हो, इधर हो उधर हो, मैंने खुद चूज किया, मैं इसको खेलूंगा, मैं अपने हिसाब से इसको आगे बढ़ाऊंगा अपने काम को। एंड गाइस, वंस अगेन गुड लक एंड हैप्पी फ्लाइंग, और मिलते रहेंगे, नई नई चीजें डिस्कस करते रहेंगे अपनी लाइफ के बारे में। लव यू ऑल।